फ्रेंड्स आमर यही सुंदर पृथ्वी रे एमती किसी सुंदर सुंदर पशुपक्षी मैंने अच्छा जहाँ को देखिले विश्वास ही हुएनि कि प्रकृत रे दुनिया रे एमती भी सुंदर सुंदर पशुपक्षी थे बोली। तो आप भिडटी को शेष पर्यंत देखु। आज मुझे देखी दुनियार 5टी सबुठारु अति सुंदर पक्षी मानक। जदि आप आगक एमती इंटरेस्टिंग वीडियो देखा चाहती तेज एवं आम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करूँ। नमस्कार मो गुड्डू आपण मान स्वागत करुच्ची टेक्निकल गुड्डू यूट्यूब चैनल को। नंबर 1 स्मार्लेट IBIS। यह पक्षी सबुठु अजब पक्षी मानक लिस्ट रे सर्वप्रथम आसी थाए एवं यह पक्षी दुनियार सबुठारु सुंदर पक्षी भितर मध्य गोटी अटे। यह पक्षी देखिबाकू गाढ़ नाली रंगर अटे एवं आपण पूर्वर मध्य एही प्रकार पक्षी केबे भी देखि नथिबे। एही प्रकार पक्षी साउथ अमेरिका रे देखिबाकू मिलथांती एवं यह चढ़ई देखिबाकू बहुत सुंदर मध्य देखा जांती। यह चढ़ईर थंटटी बग भली बहुत लंबा एवं बंका होइथाए एवं यह चढ़ईर बेक एवं गोड़ मध्य बग भली लंबा होता है किंतु यार रंग गाढ़ नाली रंग रही है जो ये चढ़ईटी सबुठारु आकृष्ट मध्य देखा जाए। नंबर 2 मैंडेरिन डक। फ्रेंड्स आपण माने पूर्वर तो बतख निश्चय देखिथिबे हेले एई भली रंगीन बतख आपण केबे भी देखि नथिबे। वर्तमान आपण मोबाइल स्क्रीन रे देखुथिबा एई बतखटी दुनियार सबुठारु सुंदर बतख अटे। एई बतखटी देखिबा पई बहुत सुंदर देखा जाए एवं एई बतख को देखिबा समय रे आपण निजर नजर मध्य एई बतखटारु हटै परिबे नहीं। एई प्रकार बतख साधारणतः जापान एवं चाइना रे देखिबाकू मिलथांती एवं एही बतकर सुंदर रंग पई यह दुनियार सबुठारु सुंदर बतक बोली मध्य कुहा जाए एवं एही बतकर डेणारे कला नील नाली सबुज एवं हलदिया रंग रही है जहाँ द्वारा यह बतकटी देखिबा पई आहुरी सुंदर एवं आकर्षणीय मध्य देखा जाए। नंबर 3 कोकोटुकान। यही चढ़ईटी देखिबा पई साधारणतः कार्टून रे देखा जाउथिबा चढ़ई भली देखा जाए एवं एही प्रकार पक्षी साधारणतः साउथ अफ्रिकार मध्य भाग रे देखिबाकू मिलथांती एवं एही चढ़ईर पक्षी एवं पूरा शरीरटी संपूर्ण भावे कला रंगर होइଥାଏ एवं यही पक्षी निजर लंबा थंट पई बहुत सुंदर मध्य देखा जाए। आपण जानिले आश्चर्य हेबे कि एही भली पक्षींकर थंटर लंबे प्राय 23 सेंटीमीटर पर्यंत होइଥାଏ एवं ए चढ़ईर थंटर रंग हलदिया एवं कमला रंगर होइଥାଏ जोंति पई यह देखिया पई बहुत आकृष्ट एवं सुंदर मध्य देखा जाइଥାଏ। आपनको प्रकृति रे केउ पक्षी गुडिक बहुत पसंद आसंती हमको कमेंट करी निश्चय जणातु। नंबर 4 लिलेक रोल। वर्तमान आपण देखुथिबे पक्षीटी बहुत रागी स्वभाव रटंती एवं ए पक्षी को देखिले एमिति जणा पड़े नहीं कि प्रकृति रे पक्षी गुडिक एते रागी स्वभाव होइतिबे बोली एवं ए पक्षी केनियार जातीय पक्षी मध्य अटे किंतु प्रकृति रे ए पक्षीटी आफ्रिकार बा आफ्रिकान बार्ड अटे एवं ए पक्षी गुडिक साधारणतः एकुटिया रहिबा पई पसंद करिथांती एवं ए पक्षीटी निजर सुंदर रंग एवं डेणा पई बहुत फेमस अटे। साधारण भावे जदि आपण ए पक्षी को देखंती तो ए पक्षीटी देखिबा पई एते किछि खास देखा जाय नै किंतु जदि आपण उड़ीबा समय रे ए पक्षीटी को देखिबे तो आपण आश्चर्य होइजिबे। वर्तमान ए फोटोटी को देखंतु साधारण भावे ए पक्षीटी किपरि भावे देखा जाउतिला किंतु उड़ीबा समय पक्षीटी किभली भावे देखा जाउची। तो सुंदर पक्षी पई तो गोटे लाइक हेबा निहाती आवश्यक। नंबर 5 पंफिन। एही पक्षी गुडिक देखिया पई अन्य पक्षी मानक ठारू संपूर्ण अलग भावे देखा जांती एवं एही पक्षीर शरीर रंग कला एवं धला रंग होइताय एवं एही पक्षीर थंटटी गाढ़ कमला रंगर होइताय एवं एही पक्षीटी ऊपर उड़ीबा सहित पानी रे मध्य पहरी थांती एवं एही पक्षी गुडिक साधारणतः उड़ीबा पई पसंद करनथांती। एमाने साधारणतः पानी रे पहरी निजर शिकार करथांती एवं एही चढ़ई निजर छोट छोट डेणा पई मध्य बहुत उच्चतारे उड़ी पारंती नहीं। एही पक्षी माने केवल 33 फुट उच्चता पर्यंत ही उड़ी पारंती। तो फ्रेंड्स आपण देखिले दुनियार 5टी अति सुंदर पक्षी मानकु केउ पक्षीटी आपनको सबुठारु पसंद आसिला हमको कमेंट करी निश्चय जणातु एवं आपनको जदि वीडियोटी पसंद आछि तो वीडियो को लाइक करिया पई भूलिबेनी एवं आगुको मध्ये एमती इंटरेस्टिंग वीडियो देखिया पई हमर एही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तो आज पई एतिकी पुणी देखाबा गुटे नुवा इंटरेस्टिंग टॉपिक रे नुवा वीडियो रे से पर्यंत रहउची। नमस्कार।